एक बार की बात है, एक चालाक शिकारी ने जंगल में जाल बिछाया। थोड़ी देर में बहुत सारी चिड़ियां वहां दाना चुगने आईं और सब जाल में फंस गईं। सब घबराईं, फड़फड़ाईं, लेकिन कोई निकल नहीं पाई। तभी सबसे बुजुर्ग चिड़िया बोली, अगर हमें बचना है तो हमें एक साथ उड़ना होगा, जाल समेत। सब ने मिलकर जोर लगाया और एक साथ उड़ गईं, जाल को लेकर आसमान में। वे उड़ती हुई अपने पुराने मित्र चूहे के पास पहुंची। चूहे ने तुरंत अपने तेज दांतों से जाल काट दिया और सभी चिड़िया आजाद हो गईं। और चूहा रोने लगा क्योंकि उसे किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।